सच्चिदानंद भगवान की जय। शिव महापुराण की जय। भगवत प्रेमियों, शास्त्र प्रेमियों, आज हम एक उत्तम विषय को आपके सामने फिर लेकर के आए हैं कि मनुष्य को सिद्धि किस प्रकार प्राप्त होती है, सिद्धि का क्या लक्षण है। तो शिव महापुराण में 12वें अध्याय के 70वां एक परम श्लोक है, जिसमें सूत जी महाराज बहुत सुंदर प्रसंग ऋषियों को सुना रहे हैं और एक श्लोक के माध्यम से समझा रहे हैं कि शरीर की क्या स्थिति होती है और इस शरीर में जब तक पाप की अवस्था होती है तब तक कई कार्य सिद्ध नहीं हो पाते हैं। तो परम श्लोक क्या है कि यावतं पातकं देहि तावत् सिद्धिर्न जायते ही गते चा पातके तस्यः सर्वस्य चा सफलम भवेत्। ये 70वां श्लोक। और 74वां श्लोक में बोल रहे हैं कि विज्ञानस्य च सन्मूलम भक्तिरव्य विचारणी ज्ञानस्यापि च सन्मूलम भक्तिरेवा विधीयते। क्या कह रहे हैं कि जब तक यावत पातकम देहे, जब तक इस शरीर में पाप रहता है तब तक हम किसी भी कर्म को करते हैं वो कर्म सिद्ध नहीं हो पाता है। जब धीरे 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 वाम कुक्षी से पाप नष्ट हो जाता है तो वो सिद्धि देवताओं के प्रति आकर्षण का भाव पैदा कर देता है। और आगे क्या बता रहे हैं कि सिद्धि प्राप्त होने के बाद ब्रह्म विज्ञान का प्रादुर्भाव होता है। शरीर के अंदर एक नई चेतना, उमंग, एक नया विज्ञान शरीर के अंदर क्रिया करना शुरू कर देता है। उसको ब्रह्म विज्ञान कहते हैं। और विज्ञान का मूल भाव क्या होता है? भक्ति। भक्ति से विज्ञान के मूल भाव की प्राप्ति होती है। और भक्ति का मूल जो होता है वो सत्कर्म है, जो हम अनेक प्रकार से लोगों की मदद करते हैं, इष्ट का पूजन करते हैं, असहायों की सेवा करते हैं, दान यज्ञ कर्म करते हैं, तो वो भक्ति का मूल कारण होता है। और सत्कर्म का मूल कारण होने से जब सत्कर्म उदित होता है तो आपको जीवन में एक गुरु मिल जाएगा, सद्गुरु। वो सत्कर्म का मूल होता है। और सद्गुरु आपको जो है सही रास्ता दे करके, ज्ञान व भक्ति करवा करके जो है देव पूजन, देवताओं से जोड़ करके वो आपके जीवन में प्रकाश और विज्ञान का प्रादुर्भाव कर देता है। जब धीरे धीरे इसी प्रकार का कर्म जीवन में चलता रहता है तो ये भेद बुद्धि जो मनुष्य में कई प्रकार के भेदों को उत्पन्न करती है, ये स्वतः नष्ट हो जाती है और मनुष्य के जीवन में ज्ञान का प्रादुर्भाव होता है, जीवन में आनंद स्वरूप हो जाता है। बोलो सच्चिदानंद भगवान की जय।